अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपको बनाना सिखा रहे हैं करेले कीमा। ये बहुत मज़े की रेसिपी बनती है, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। कीमा बनाने के लिए आपने एक देचकी में आधा किलो कीमा डालना है। कीमे में अब डालनी है एक प्याज और एक टमाटर शामिल करना है। अब एक खाने का चम्मच आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करना है। अब इसमें नमक डालना है हस्बे जायका। इसमें एक चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालना है। अब इसमें आधा चाय का चम्मच हल्दी डालनी है। अब मैं इसमें 1 कप पानी शामिल करूंगी। पानी डालने के बाद अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें। एक कप पानी शामिल करने के बाद अब मैं इसको कवर कर दूंगी। कीमा ये तो जल्दी पक जाता है, लेकिन मैं इसको 20 से 25 मिनट दूंगी, उसमें ये अच्छी तरह से पक जाएगा। यहाँ पे मैंने 1 किलो करेले लिए हैं। इनको मैंने पहले दरमियान से काटा, बीज निकाल के इनको इस तरह से काट लिया मैंने। अब इनको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए एक फ्राई पैन में थोड़ा सा ऑयल डालें। अब इसमें से आधे करेले आपने डाल दिए फ्राई के लिए। फिर जब ये हो जाएंगे फिर मैं बाकी डाल दूँगी इसमें। अब इनको फ्राई करेंगे। अब आपने इसको इतना फ्राई करना है कि इसका कलर जो है वो चेंज हो जाए और ब्राउन का कलर आ जाएगा, तो फिर हम इसको उतार देंगे। करेले फ्राई हो चुके हैं, आप इनका कलर देख लें कि चेंज हो गया बिल्कुल, और ये सॉफ्ट भी हो गई है फ्राई करने से। अब हम इनको निकाल लेंगे। 20 मिनट हो गए, हम इसका ढक्कन खोल रहे हैं। ये देखिए तकरीबन इसका पानी जो है वो ड्राई हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लें ताकि ये अच्छी तरह से भून जाए। थोड़ा सा ऑयल शामिल करते हैं। अबाउट 1/4 कप मैंने इसमें ऑयल डाला है। अब इसको आपने अच्छी तरह से भून लेना है। ये देखिए कीमे की भुनाई हो रही है अच्छी तरह से। तो आपने इसको इतना भूनना है कि जो ऑयल है वो ऊपर आ जाए। प्याज और टमाटर इसमें बिल्कुल मिक्स हो चुके हैं। थोड़ी देर के लिए इसको और भूनेंगे। कीमा जो है वो अच्छी तरह से भून चुका है, तो चलिए अब इसका मसाला तैयार करते हैं। अब इसमें आधा कप ऑयल और शामिल करें। ऑयल शामिल करने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी प्याज। 4 अदर प्याज ली थी जिसको मैंने स्लाइस में कट किया हुआ है, ये इसमें डालना है अपने। थोड़ा सा इसको मिक्स करें और मैंने फ्लेम जो है वो भी मीडियम रखा हुआ है। अच्छी तरह से प्याज को इसमें मिक्स करना है। प्याज मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर। ये भी मैंने 4 लिए हुए, काट लिया था इनको। इसको भी डाल दें। मिक्स करना है अच्छी तरह से। प्याज टमाटर को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था। अब इसमें डालने हैं करेले जो कि मैंने फ्राई किए हुए थे। ये सारे आपने इसमें डाल देने हैं। अब इन सब चीज़ों को मिक्स करें अच्छी तरह से। आप इसमें नमक मिर्च को अपने हिसाब से ज़्यादा और कम भी कर सकते हैं। तमाम चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था। अब इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पे आपने दम पे रखना है। सिर्फ 5 मिनट के लिए इसको दम देंगे। ये प्याज और टमाटर के पानी में पक जाएगा, पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं। 5 मिनट हो चुके हैं, हम इसका ढक्कन खोलेंगे। ये देखिए इतना अच्छा से इसको दम आ गया। अब फिर से अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें। एक डिश में निकाल लेंगे। इतनी अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है, बहुत ही मज़े के बनते हैं ये। ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी। हमने एक डिश में निकाल लिया था। हरी मिर्च से इसको गार्निश कर लें। जी तैयार है करेले कीमा। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। ये बहुत मज़े की रेसिपी बनती है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आप मेरी इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।